नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करा कोफल सायरप का रिव्यू। कोफल सायरप चरक का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये कंप्लीटली आयुर्वेदिक है। ये एलर्जिक कफ, खांसी, अस्थमा, स्मोकर्स कफ आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। इसके अलावा गीली खांसी और सूखी खांसी दोनों का भी इलाज करता है। गले में खराश से राहत देता है। दोस्तों, किसी भी प्रकार की खांसी हो तो आप इसे इम्पेरिकल दे सकते हो, इम्पेरिकली ले सकते हो। दोस्तों, एक कफ ठीक करने में कारगर है। ये 100 ml की बोतल में आता है। ब्रेकेज की कोई रिस्क नहीं, ईज़ी टू हैंडल है, ईज़ी टू कैरी है, ईज़ी टू ट्रैवल है। दोस्तों, ये चरक का लोगो देखिए यहाँ पे और एक कैप पे भी। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल कोफल सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 74 रुपीज़। देखते हैं कोफल सिरप का कंपोजिशन। दोस्तों, इसमें अकरकरा, जमालकोटा, काली मिर्च, अदरक, हल्दी, पिपली, भारंगी, बनसपा, जूनिफर, तुलसी, बैडा, कंटकरी, एस्टीमधु, अडुलसा और नवसार। ये सभी साइंटिफिक नाम है दोस्तों, फॉर मेंटेन प्रिस्क्रिप्शन सिक्रेसी। इसकी मात्रा है 5 या 10 ml 3 या 4 बार भोजन के बाद। दोस्तों, ये नेचुरल और सेफ कफ रिलीवर है। कफ से और गले की खराश से तुरंत राहत देता है। लंबे समय तक आपको राहत दे सकता है। ये नॉन ड्राउजी फार्मूला है, नॉन अल्कोहलिक फार्मूला है। दोस्तों, ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। इसे डॉक्टर की सलाह से लें, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।